तो दोस्तों ठीक हो ना आप सब। ये है मेरे पास वीवो का वीवो T3। इस स्मार्टफोन में डुअल स्टूडियो स्पीकर्स दिए गए हैं और 200% तक इसका वॉल्यूम जाता है। तो काफ़ी लाउड आवाज़ आता है, ऐसा लोगों का कहना है। कंपनी ने ऐसा मेंशन किया है। तो आज की इस वीडियो में हम टेस्ट करने वाले हैं, इसका साउंड टेस्ट करने वाले हैं कि इसका साउंड कैसा है, बेस वगैरह ठीक आता है कि नहीं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहना, तब आप लोगों को पता चलेगा। लास्ट में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मुझे इसका साउंड कैसा लगा। तो वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिएगा। तो अब पहले हम साउंड सुन लेते हैं इससे। डुअल स्पीकर नहीं है ना? मोबाइल घर में रख दिया क्या नया नया मोबाइल आता है, नया आदमी को लाया थी, वायरल कर दो। तो अब बात कर लेते हैं कि मुझे इसका साउंड कैसा लगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो देखो इसका साउंड ना 200% तक जाता है। तो साउंड काफ़ी लाउड है, लेकिन उतना भी नहीं है। बेस वगैरह सब कुछ आप लोगों को ठीक देखने को मिल जाता है। साउंड बैलेंस में है, लेकिन 200% तक अगर आप करते हो तो उतना भी लाउड नहीं सुनाई देता है। मतलब थोड़ा लाउड होना चाहिए था। इसी प्राइस में किसी और स्मार्टफोन में मैं अगर देखता हूँ तो उसमें इससे ज़्यादा लाउड साउंड आता है। तो इसमें थोड़ा साउंड आप लोगों को कम देखने को मिलता है, लेकिन साउंड अच्छा है। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।